बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर सईद शेख है और मैं आज जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करूंगा आपसे वो है खांसी। मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझसे डिस्कस किया और कहा कि डॉक्टर साहब आप प्लीज़ खांसी के बारे में बताएं, क्योंकि मौसम तब्दील हो चुका है तो हमें कौन सा सिरप इस्तेमाल करना चाहिए। तो मैंने सोचा कि आप सब लोगों से डिस्कस किया जाए और बताया जाए कि कौन सा सिरप आजकल मौसम के लिहाज से कौन सा सिरप आप लोगों के लिए बेस्ट है। तो शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर, और आपको मैं बताऊंगा कि कौन सा सिरप है। आज मेरे पास सिरप है जिसका नाम है क्रॉफ सिरप, जिसकी क्वांटिटी 120 ml है और इसकी कंपोजिशन है 5 ml IVY लीफ एक्सट्रैक्ट, इसमें है 35 मिलीग्राम। अब इसमें मैं आपको बताऊंगा इसका तरीक़े इस्तेमाल, इसके मुज़र असरात, एहतियाती तदाबीर और अहम अमल और मुखालिफ अलामात। मतलब आप कोई सिरप लेते हैं तो उसको जब इस्तेमाल करते हैं तो वो फ़ायदेमंद भी होता है और कभी कभी नुकसानदेह भी होता है। अब ऐसे लोग जिनको IVY लीफ से कोई एलर्जी है तो वो बराए मेहरबानी इसका इस्तेमाल नहीं करें। ये आसानी से आपको हर एक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। किस कंडीशन में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? खांसी, आम सर्दी, ब्रोंकियाटिस, सांस के मसाइल, साइनोसाइटिस, या लंग्स में कोई ऐसी बीमारी हो जिसकी वजह से आपको खांसी मुसलसल आ रही हो, तो उस कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा ये कि बलगम हो तो उस कंडीशन में भी आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब इसका तरीका इस्तेमाल बताता हूँ आपको कि किन किन कंडीशंस में ये फ़ायदेमंद हो सकती है। आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो उसमें ये रिलीफ़ देगा। खांसी से आराम के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बलगम को पतला करके खारिज करने में ये सिरप बहुत मदद करता है। सांस लेने में आसानी पैदा करता है। और सबसे जो अच्छी बात मुझे इसकी लगी, ये नॉन अल्कोहलिक है, मतलब अल्कोहल से पाक है। अब बात आ जाती है कि मुझसे पूछेंगे आप कि डॉक्टर साहब इसका तरीक़ा इस्तेमाल क्या है, तो मैं आपको बताऊंगा कि इसका तरीक़ा इस्तेमाल क्या है, किस उम्र से किस उम्र तक कितनी कितनी क्वांटिटी में ये खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए। इन्फेंट्स लेस देन 1 ईयर, ऐसे बच्चे जो 1 साल से कम हैं उनके लिए जो क्वांटिटी है वो 2.5 ml 3 टाइम्स डेली। बच्चे 1 साल से 5 साल तक उनके लिए भी 2.5 ml 3 टाइम्स डेली। स्कूल चिल्ड्रन 6 to 9 ईयर्स 5 ml 3 टाइम्स डेली। और बड़े जो कि 10 साल से बड़े हों उनके लिए भी 5 ml 3 टाइम्स डेली। एडल्ट्स जो बड़े बच्चे हों उनके लिए 5 से 7.5 to 7.5 ml 3 टाइम्स डेली। तो इस तरह से इसका तरीक़ा इस्तेमाल है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ऐसे अफराद जो कि एंटीबायोटिक लेकर और एलर्जी की डिफरेंट मेडिसिन्स लेकर तंग आ चुके होंगे, इनके लिए बहुत मुफीद ये शरबत रहेगा। इसका नाम है KROFF, और ये बहुत ही रिलीफ़ करेगा और आपको खांसी में इंशाल्लाह आराम आएगा। आप मुझे दुआएं देंगे। प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सब लोगों का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।